आपको लौंग आपने ले लेनी है, काली मिर्च आपने लेनी है, थोड़ी सी मुलैठी आपने इसमें डाल देनी है, थोड़ा सा अदरक का टुकड़ा आपने डाल देना है, थोड़ी सी दालचीनी आपने इसमें डालनी है, थोड़ी सी अम्बा हल्दी डालनी है, तुलसा के कुछ पत्ते आपने डाल देने हैं। तो इन चीजों का काढ़ा बनाकर आप पी सकते हैं, जो कि आपकी खांसी को ठीक करने में एक रामबाण की तरह काम करता है। या फिर आप इनका सब चीजों का चूरन भी बनाकर रख सकते हैं अपने घर में, और ये चूरन बनाकर आप सुबह शाम गर्म पानी के साथ सेवन कीजिए। तो ये चीजें हैं जो सारी मैंने आज आपको बताई हैं खांसी के लिए, आप ये यूज कर सकते हैं। लगातार 15 से 1 महीने तक आप इन चीजों का यूज करके देखिए और आप पुरानी से पुरानी खांसी ठीक कर सकते हैं। और बदलते मौसम में अपने खान पान का ध्यान रखते हुए अपनी सूखी खांसी, बलगम वाली खांसी या फिर किसी भी टाइप की खांसी है उससे आप निजात पा सकते हैं। थैंक यू।